मुझे कभी मौका मिले तो मैं उसको अपनी टीम से जरूर खिलाना पसंद करूँ। डिलीट कैसा प्लेयर है? डिलीट बहुत बढ़िया प्लेयर है भाई, वो बंदा बहुत सही है। गेम थोड़ा सा है यार उसका, पर लिटरली उसका गेम थोड़ा हटके है, समझ रहे हो? जो बंदे उस गेम को प्रेफ मतलब अवॉइड करते हैं, उस गेम को उसने अपनी वो बना रखी है, ताकत बना रखा है। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ बॉडी बॉडी मारता, वो हेड भी बहुत अच्छे मारता है भाई। उसका गेम सेंस भी बहुत सेक्सी है। मुझे कभी मौका मिले तो मैं उसको अपनी टीम से जरूर खिलाना पसंद करूँ। अच्छा प्लेयर है, उस समय कभी कभी इधर उधर हो जाता है, बट वो गेम रेज है। गेम रेज भाई, उस बार मैंने कितना कुछ बोल दिया था भाई। किस मैं तो भाई किसी को भी कुछ भी बोल रहा था, मुझे लगा ऑफलाइन है। अब मेरा क्या रहता है, मैं रहता हूँ बहुत गर्म टूर्नामेंट के टाइम पे, मेरे को रहता है कि कहीं ना कहीं गुस्सा निकले मेरा, मैं काबू नहीं कर पाता अपने अल्फाजों में, अपने लफ्जों में, मैं कहीं तो निकालना होता है मेरे को। गलती से कहीं ना कहीं निकल गया, और वो बाय डिफॉल्ट लाइफ में, लाइफ में मैं बहुत हरकतें की हूँ यार। और लाइफ एकदम ऐसी प्राइवेट है ही नहीं कुछ, सब एकदम पब्लिकली चल रहा है, खा रहे हैं, पी रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, जा रहे हैं, सब एकदम सबको पता है क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। कुछ बचा ही नहीं है प्राइवेसी लाइफ के अंदर, क्योंकि पूरे दिन लाइव ही रहता है कोई ना कोई प्लेयर रूटर पे, कभी इधर कभी कुछ, कुछ भी बोल रहे हो सोच समझ के बोलना पड़ता है। और मेरे प्लेयर्स तो ऐसे हैं कि भाई कुछ भी बोल देते हैं। प्लेयर्स क्या, मैं ही ऐसा हूँ भाई कि कुछ भी। अभी मैं थोड़ा काफ़ी हद तक, ऐसा भी नहीं कि पूरा, बट हाँ काफ़ी हद तक मैं अपने आप को कंट्रोल करता हूँ, इन्हें भी समझाता हूँ। बट जब मेरा पाला आया जाता तो मेरे को समझाने वाला कोई नहीं होता, मैं कुछ भी बोल देता हूँ भाई। वो थोड़ा सा रहता है यार। जय और मोंग के बारे में कुछ बोलो भाई। बहुत स्वीट बंदे दोनों भाई, बहुत अच्छे बंदे भाई, सबकी रिस्पेक्ट करते हैं इधर, लड़ते नहीं है, सबसे अच्छी बात। मैं कुछ बोल देता हूँ तो उसका इतना बुरा भी नहीं मानते, बल्कि मेरे को समझाते हैं। बहुत स्वीट बंदे भाई दोनों, बहुत सपोर्टिव भी है, लिटरली बहुत बहुत सेक्सी बंदे भाई। मेरा लाइफ में मेरा डिसीजन ये बहुत सेक्सी था। लाइक करो गाइस, क्या कर रहे हो तुम लोग।